12 महीना भी यूज़ होता है। हमारे पास ये हील कफ सिरप है, जो इसमें सिर्फ शहद और तुलसी से बना हुआ हमारे पास ये कफ सिरप है, जो हर तरह की खांसी, चाहे वो गीली हो चाहे सूखी खांसी हो। मार्केट में आप एडवर्टाइजमेंट देखोगे कि गीली खांसी के लिए अलग सिरप बेचा जा रहा है, सूखी खांसी के लिए अलग सिरप बेचा जा रहा है। लेकिन हमारा एक जो प्रोडक्ट है ये अपने आप में क्या बोलते हैं, सर्वगुण संपन्न है। ये हर खांसी को खत्म कर देगी। आपकी खांसी खत्म हो जाएगी, लेकिन आपका ये सिरप खत्म नहीं होगा। और इसमें अल्कोहल बिल्कुल नहीं है। हम इसको 1